बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं वेट लूज़ रेसिपी। बदलते मौसम में बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले में खराश, मैदे के जुमला अमराज के लिए गैस, कब्ज़, तेज़ाबियत, जलन के लिए बेहद मुफीद रेसिपी बनाने के लिए हमने लिया है 1 अदद पैन। उसमें डालेंगे दालचीनी। दालचीनी का इस्तेमाल बेहद फ़ायदेमंद होता है। दालचीनी दिल, जिगर, मैदा, पेट की हर बीमारियों के लिए मुफीद होती है। और इसके बाद हम डालेंगे सौंफ। सौंफ का इस्तेमाल हमारे लिए बेहद मुफीद होता है। सौंफ मैदा, गैस, कब्ज़, मसाने के लिए बेहद मुफीद होते हैं। इसके बाद हम शामिल करेंगे छोटी इलायची। छोटी इलायची का इस्तेमाल गर्मियों में ठंडी और सर्दियों में गर्म और जिस्म के हर बीमारी के लिए बेहद मुफीद होती है छोटी इलायची। लौंग शामिल करेंगे। लौंग का इस्तेमाल बेहद मुफीद होता है जिस्म में चर्बी पिघलाने के लिए, जिस्म में गैस, कब्ज़, तेज़ाबियत, जलन के लिए बेहद मुफीद होते हैं। काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च का इस्तेमाल बेहद मुफीद होता है। काली मिर्च हाजमे के लिए बेहद मुफीद होती है। इसके बाद डालेंगे अदरक। अदरक का इस्तेमाल बेहद मुफीद होता है। अदरक काफ़ी जुमला अमराज के लिए बेहद मुफीद होती है। पेट में चर्बी पिघलाने के लिए, गैस, कब्ज़, तेज़ाबियत, जलन के लिए बेहद मुफीद होती है। बड़ी इलायची का छिलका रिमूव कर लिया है। बड़ी इलायची के दाने डालेंगे। ये छिलका है, छिलके को एक साइड पे रखेंगे। छिलका का इस्तेमाल नहीं करेंगे रेसिपी में। इन सब चीज़ों को चूल्हे की हल्की आंच पे, मीडियम आंच पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे ताकि ये इनके अंदर जो नमी है वो दूर हो जाए और ये खस्ता हो जाए। इन सब चीज़ों को ड्राई रोस्ट होते हुए 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। चीज़ें चटकना शुरू हो चुकी हैं और प्यारी सी खुशबू आना शुरू हो चुकी है। चूल्हे की आग को बंद कर देंगे और इनको निकाल लेंगे। सारी चीज़ों को एक प्लेट में निकाल लिया है। हमने लिया एक छोटा सा मिक्सी जग। इन सारे मिसालों को उसमें डाल देंगे और ढक्कन लगा के फाइन चॉप कर लेंगे। मसाला सारा फाइन चॉप कर लिया है। इसको रखते हैं साइड पे। हमने लिया है वही मिक्सी जार। उसमें डालेंगे गुड़ 50 ग्राम और ढक्कन लगा के गुड़ को भी फाइन चॉप कर लेंगे। गुड़ को हमने फाइन चॉप कर लिया है, शक्कर बना ली है। इसको मिक्स कर देंगे। और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे हमारा खुशबूदार और पेट के हर बीमारी के लिए बेहद मुफीद मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। हमने लिया चाय वाला बर्तन। उसमें आधा कप डालेंगे पानी। 1 टीस्पून डालेंगे चाय वाली पत्ती। उबाल आ चुके हैं। इसमें डालेंगे 1 कप दूध।
चाय में 1-2 उबाल आ चुके हैं। इसमें डालेंगे 1 टीस्पून पाउडर खुशबू वाला, जिसको हमने तैयार किया है। चाय में पाउडर को अच्छी तरह से पका लेंगे। गैस कब्ज़ हर अमराज के लिए मुफीद, इसको अब उतार लेंगे। हमने एक लिया कप और छन्नी लगा के चाय को छान लेंगे। बदलते बुखार, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, मैदे के जुमला अमराज, गैस कब्ज़ और हर तरह की बीमारी के लिए, दिल, जिगर, मसाना, हर तरह की बीमारी के लिए बेहद मुफीद। 1 कप के इस्तेमाल से आप थकान जितनी भी थकान और पेन किलर के लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।